بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سامعین باتمکین پچھلی ملاقات میں میں نے آپ کے سامنے صحیحین یعنی بخاری اور مسلم کی ایک عظیم حدیث کی تشریح کا سلسلہ شروع کیا تھا جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چند خوش نصیب امتیوں کی پہچان بتائی تھی کہ آپ کی امت کی 70,000 کی تعداد بالفاظ دیگر ایک بڑی تعداد اس امت کی ایسی ہے جو بنا حساب اور بنا عذاب کے جنت میں جانے والی ہے اس کا انجام بہت اچھا ہونے والا ہے اس سلسلے میں میں نے آپ کے سامنے اس حدیث کی تشریح شروع کی تھی اب میں اپنے سلسلے کلام کو آگے بڑھاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان خوش نصیب امتیوں کی جو پہچان بتائی ہے اس پہچان کے تعلق سے آپ کے سامنے بحث کرنے کی کوشش کروں گا جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے آپ سے پوچھا تھا کہ اللہ کے نبی وہ خوش نصیب امتی کون ہیں جو کل قیامت کے روز بنا حساب اور عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں تب آپ نے ان کی چار صفتیں بتائی تھیں اور فرمایا تھا ہم الذین لا یسترقون ولا یکتوون ولا یتطیرون وعلی ربہم یتوکلون آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ چار صفتیں کیا ہیں سب سے پہلی صفت آپ نے بتائی کہ یہ میرے خوش نصیب امتی ان کی پہلی پہچان یہ ہے کہ ہم الذین لا یسترقون یہ دوسروں سے دم کرنے کی درخواست نہیں کرتے ہیں یہ دوسروں سے دم کرنے کی ریکویسٹ نہیں کرتے ہیں یہ دوسروں سے دم نہیں کرواتے ہیں دیکھیے رقیہ جسے کہتے ہیں شرعاً یہ جائز ہے آپ بیمار ہوئے آپ کو کوئی پریشانی لاحق ہوئی آپ کو کوئی غم لاحق ہوا آپ کے دل و دماغ پر کوئی ٹینشن سوار ہوا آپ کے لیے جائز ہے کہ آپ کسی ایسے شخص کے پاس جائیں جو متدین ہو متشرع ہو صحیح العقیدہ ہو کتاب و سنت کا جاننے والا ہو اس کے پاس جا کر آپ یہ درخواست کریں کہ ذرا آپ مجھے پڑھ کر دم کریں وہ قرآنی آیات پڑھے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ مسنون اذکار اور اورات پڑھے گا اور پڑھ کر آپ کو دم کرے گا یہ جائز ضرور ہے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایمان کا ایک اعلیٰ درجہ یہ بھی ہے ایمان کا ایک اعلیٰ مقام یہ بھی ہے کہ بندہ اس جائز محتاجی سے بھی پرہیز کرے اور دوسروں سے دم نہ کروائے یہ محتاجی حالانکہ جائز ہے مگر اس جائز محتاجی سے بھی بندہ پرہیز کرے یہ بہت اعلیٰ مقام ہے ایمان کا جیسے آپ نے فرمایا اگر جوتی کا تسمہ بھی اگر ٹوٹ جائے تو اللہ ہی سے مانگو مخلوق سے کچھ مت مانگو مخلوق کے محتاج مت بنو اللہ ہی کے محتاج بنو حدیثوں میں آتا ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین کے بارے میں وہ جائز محتاجی سے بھی کیسے پرہیز کرتے تھے ایک صحابی اپنے اونٹ پر سوار رہتے اپنے گھوڑے پر سوار رہتے ان کے ہاتھ سے کوڑا چھوٹ کر گر جاتا
تو وہ اپنے بازو والے صحابی سے یہ نہ کہتے کہ اٹھا کر دے دو، بلکہ وہ از خود اپنی سواری سے اترتے اور از خود اٹھا لیا کرتے تھے۔ تو لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا ہے کہ میرے وہ امتی جو بنا حساب اور عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں، ان کی پہلی پہچان یہ ہے کہ وہ دوسروں سے دم کرنے کی درخواست نہیں کرتے ہیں، ریکویسٹ نہیں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہر مومن کی زبان میں تاثیر رکھی ہے۔ اگر مجھے کوئی تکلیف لاحق ہے تو مجھے چاہیے کہ میں خود وہ آیتیں پڑھوں اور اللہ پر یقین اور ایمان کے ساتھ میں خود کو دم کر لوں۔ آپ کو کوئی تکلیف لاحق ہے، کوئی عارضہ، کوئی بیماری لاحق ہے، آپ خود وہ آیتیں پڑھیں، مسنون اورات پڑھیں، مسنون اذکار پڑھیں اور آپ خود دم کر لیں۔ یہ ایمان کا بہت اعلیٰ مقام ہے کہ انسان دوسروں کا محتاج نہ بنے۔ تو یہ پہلی صفت ہے، ہم الذین لا یسترقون، یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں سے دم نہیں کرواتے ہیں، دوسروں سے دم کرنے کی ریکویسٹ اور درخواست نہیں کرتے ہیں۔ پھر آپ نے دوسری صفت بیان فرمائی جو مسلم کی روایت کے الفاظ ہیں، ولا یکتوون، یہ وہ لوگ ہیں جو داغنے کا علاج بھی نہیں کرتے ہیں، جو داغنے کا علاج بھی نہیں کرتے ہیں۔ قدیم طریقہ علاج تھا، کوئی بھی زخم ہو، کوئی بھی بیماری ہو، داغ کر علاج کیا جاتا تھا اور اس میں شفا بھی ہے۔ خود حدیثوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی ہے کہ داغنے میں شفا اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے علاج کو ناپسند کیا ہے۔ آپ نے فرمایا وَأَنْهَا أُمَّتِي عَنِ الْكَيِّ، میں اپنی امت کو داغنے کے اس علاج سے منع کرتا ہوں۔ بعض حدیثوں میں اس کا جواز معلوم ہوتا ہے، اہل علم نے مختلف احادیث کے درمیان تطبیق دیتے ہوئے بیان فرمایا ہے کہ جائز ضرور ہے مگر کراہت کے ساتھ، بالفاظ دیگر داغ کر علاج کرنا جو ہے مکروہ ہے۔ تو آپ نے فرمایا بنا حساب اور عذاب کے جنت میں جانے والے امتیوں کی دوسری پہچان یہ ہے، وہ داغنے کا علاج بھی نہیں کرتے ہیں۔ تیسری صفت آپ نے بیان فرمائی کہ ولا یتطیرون، ولا یتطیرون، یہ امتی جو بنا حساب اور عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں، ان کی تیسری پہچان یہ ہے کہ وہ بدشگونی نہیں لیا کرتے ہیں، بدفعلی نہیں لیا کرتے ہیں۔ بدشگونی اور بدفعلی کے معنی کیا ہیں؟ جسے ہم عام زبان میں نحوست کہتے ہیں، نحوست کا جو عقیدہ پایا جاتا ہے، فلان چیز میں نحوست ہے، فلان چیز میں نحوست ہے، نحوست کا یہ عقیدہ نہ ہو۔ اہل عرب، ان کا یہ طریقہ تھا، جب کبھی سفر پہ جانا ہوتا تو ایک پرندہ اڑایا کرتے تھے سفر کرنے سے پہلے۔ پرندہ اگر اڑ کر داہنی جانب جاتا، داہنی جانب اڑتا، تو سمجھتے کہ سفر کامیاب ہو جائے گا، سمجھتے کہ سفر کامیاب ہوگا اور چلے جاتے تھے۔ لیکن اگر پرندہ اڑنے کے بعد بائیں جانب جاتا تو سمجھتے کہ مقصد سفر میں ناکامی ہوگی اور سفر کینسل کر دیا کرتے تھے۔ اسی سے تطیر کا صیغہ جو ہے بنا ہے کہ وہ لوگ ہیں جو بدشگونی نہیں لیا کرتے ہیں، بدفعلی نہیں لیا کرتے ہیں۔ آج ہمارے معاشرے میں بدفعلی کی مختلف شکلیں پائی جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر ایک شخص اپنے گھر سے باہر نکلتا ہے کسی مقصد کے لیے، اس کے سامنے سے اگر کالی بلی گزر گئی، وہ سمجھتا ہے کہ کالی بلی کے گزرنے سے جس مقصد کی خاطر وہ قدم بڑھا رہا ہے، اس مقصد میں اسے کامیابی نہیں ملے گی، وہ واپس لوٹ جاتا ہے۔ یہ نحوست کا عقیدہ ہے، اسی کو تطیر کہتے ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہم مہینوں کو منحوس سمجھتے ہیں، ایام کو منحوس سمجھتے ہیں۔ ہندوؤں کے پاس منگل کا دن منحوس ہے، اسی لیے منگل کے دن بہت سارے لوگ اپنی دکانیں بند رکھتے ہیں، سفر نہیں کرتے ہیں، کوئی بھی اچھا کام نہیں کرتے ہیں۔ اور اس عقیدے کی ایک جھلک آپ مسلمانوں میں بھی دیکھ سکتے ہیں، اس بد عقیدگی کی جھلک۔ مسلمان بھی منگل کے دن کوئی بھی کام شروع کرتے ہوئے اعتراض کرتے ہیں۔ محرم اور سفر کا مہینہ ہے، محرم اور سفر کے مہینے کو منحوس سمجھا جاتا ہے۔ شادیاں نہیں ہوتی ہیں ان دو مہینوں میں، رشتے نہیں ہوتے ہیں، کوئی بھی نیا کام شروع نہیں ہوتا ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں محرم اور سفر کے مہینے میں شادی ہوگی تو ایسے رشتے نبھیں گے نہیں جو اس مہینے میں ہوں گے۔ دکان شروع نہیں کرتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ اس مہینے میں دکان شروع کی جائے گی تو اس میں برکت نہ ہوگی۔ اپنے گھر کا افتتاح نہیں کرتے ہیں، نیا گھر نہیں بناتے ہیں اس مہینے میں، سمجھتے ہیں کہ جو ہے برکت نہ ہوگی۔ تو اسی کو تطیر کہتے ہیں کہ نحوست کا عقیدہ، ہم الذین لا یسترقون، بنا حساب اور عذاب کے جنت میں جانے والے امتیوں کی پہچان یہ ہے، وہ بدشگونی نہیں لیا کرتے۔
बदशगुनी की एक शक्ल ये भी है, अगर किसी के घर की छत पर उल्लू बैठकर पुकार दे, उल्लू बैठ जाए, ये समझते हैं कि जिस घर की छत पर उल्लू बैठ जाए उस घर में कोई हादिसा होने वाला है, ऐसा लोग अकीदा रखते हैं। नामों के ताल्लुक से ये अकीदा रखा जाता है कि नून से शुरू होने वाले नाम नहीं रखने चाहिए, मीम से शुरू होने वाले नाम नहीं रखने चाहिए, अगर नून से शुरू होने वाले नाम रख दिया गया तो उससे जो है कुछ नहोसत होगी। ये सब बदअकीदगी है, ये सब ततय्युर है, ये सब बदशगुनी है, ये सब बदफाली है। शादी हुई, शादी होकर नई नवेली दुल्हन घर आई और उसके आने के फौरन बाद हफ्ता दो हफ्ते के अंदर घर में कोई हादिसा हो गया, लोग ये कहते हैं ये जो नई नवेली दुल्हन आई है, घर में जो बहू आई है, ये मनहूस है, इसका आना जो है नहुसत का बाइस है, उसी की वजह से घर में हादिसा हुआ है। ये सब बदफाली और बदशगुनी की मुख्तलिफ शक्लें हैं। और आजकल ततय्युर और बदफाली और बदशगुनी की एक शक्ल जो बहुत आम हो रही है कारोबारियों और तुजार में, वो क्या है, जिसे वास्तु का अकीदा कहा जाता है। जब हम घर बनाते हैं तो हिंदुओं से आया हुआ अकीदा है, हिंदुओं का नजरिया है, हिंदुओं के फलसफे पर इसकी बुनियाद है, ये समझते हैं उस वास्तु के अकीदे का पूरा लिहाज करके बनाते हैं। बाकायदा उसके लिए इस अकीदे का जो माहिर होता है उसको बुलाया जाता है, उससे मशवरा लिया जाता है और उसके मशवरे के मुताबिक घर बनाया जाता है। वो कहता है दहलीज यहाँ रखो, दहलीज यहाँ होनी चाहिए, दरीचा वहाँ होना चाहिए, किचन रूम फलां जगह होना चाहिए, फैन यहाँ लगना चाहिए, और वो जैसे कहता है वैसे ही घर तामीर किया जाता है। और अकीदा ये होता है दहलीज अगर इस जगह रखने के बजाय उस जगह रख दी जाए इस घर में जो है नहुसत होगी, दरीचा अगर इस सिमत में रखने के बजाय दूसरी सिमत में रख दिया जाए इस घर में जो है बेबरकती होगी। ये भी हकीकत में ततय्युर की एक बहुत बड़ी शक्ल है जो आज हमारे मुआशरे में नऊज़ बिल्ला फैलती जा रही है। हाँ, आपके लिए दुरुस्त जरूर है कि आप रोशनी का ख्याल करते हुए, ठंडी हवाएं जहां से आती हैं उसका ख्याल करते हुए आप ज्यादा से ज्यादा घर में हवाएं आए, ज्यादा से ज्यादा रोशनी आए, इन फितरी उमूर का लिहाज करके आप घर बनाएं, ठीक है। लेकिन एक शख्स जो वास्तु का अकीदा रखता है, आप खसूसियत के साथ उसको बुलाकर उसका मशवरा लें और उसके मुताबिक बनाएं और ये समझें कि अगर दहलीज उसके मशवरे के खिलाफ दूसरी सिमत रख दी जाए तो इस घर में बेबरकती होगी, ये सब ईमान की कमजोरी की अलामत है। बिना हिसाब और अजाब के जन्नत में जाने वाले आपके जो उम्मती हैं उनकी पहचान ये है कि वो ऐसी सोच से बचते हैं, बदशगुनी नहीं लिया करते। उनका अकीदा ये है कि बनाने वाला भी वही, बिगाड़ने वाला भी वही। वही यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहु इल्ला हु, अल्लाह की जानिब से कोई भी तकलीफ पहुंचती है तो अल्लाह ही की जानिब से पहुंचती है, और कोई भी तकलीफ लायक हो, कोई बीमारी, कोई आरिजा, कोई परेशानी, कोई गम, तिजारत और कारोबार में नुकसान, हर परेशानी और हर गम को दूर करने वाला वही। फला काशिफ लहु इल्ला हु वही युरिद का भी खैर फला राद ली फजलिही, और अल्लाह कोई भलाई हम तक पहुंचाना चाहे दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد کے اذکار میں یہ ذکر خصوصیت سے پڑھا کرتے تھے, پروردگارہ جو چیز تو دینا چاہے کائنات کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی, اور جو تو نہ دینا چاہے جس چیز کو تو روک دے کائنات کی کوئی طاقت اسے نہیں دے سکتی۔ ایک مومن کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کسی بلی کے سامنے سے گزر جانے سے किसी की किस्मत खराब नहीं होती, तो लिहाजा जन्नतियों की जो बिना हिसाब और अजाब के जन्नत में जाने वाले उनकी एक पहचान ये है कि वो बदशगुनी और बदफाली नहीं लिया करते। इस्लाम में बदशगुनी लेना नाजायज है। हाँ, आप नेक फाल ले सकते हैं, नेक शगुन ले सकते हैं। कैसे? अहादीस में सीरत की किताबों में इसकी एक मिसाल मिलती है। सुलह हुदैबिया का मौका है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन के साथ निकले थे, उमरा करने के लिए निकले थे, काफिरों ने रोक दिया था, उमरा करने नहीं दे रहे थे, दोनों तरफ से सिफारत का सिलसिला शुरू हो गया, मुसलमानों की जानिब से कुछ सफ़ीर बनकर गए मुशरिकीन के पास, जो मुशरिकीन को ये समझाना चाह रहे थे मुसलमान सिर्फ उमरा करने के लिए आए हैं लड़ने के लिए नहीं, मुशरिकीन की जानिब से भी कुछ सफ़ीर आए मगर सिफारत का सिलसिला नाकाम हो रहा था, बात नहीं बन रही थी। लेकिन जब मुशरिकीन की जानिब से सुहैल आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुहैल के नाम से नेक फाल लिया। सुहैल के माने अरबी जबान में आते हैं नर्म और आसान के। आपने देखा कि जब मुशरिकीन की जानिब से सुहैल आए
आपने सहाबा से फरमाया कि देखो मुशरिकीन की जानिब से सुहैल सफ़ीर और कासिद बनकर आए हैं और मुझे उम्मीद है कि तुम्हारा मामला आसान हो जाएगा। सुहैल के नाम के जो माने हैं नरमी और आसानी के, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे नेक फाल लेते हुए नतीजा अक्स किया कि अब मसला हल हो जाएगा। और हुआ भी यही कि सुहैल के आने के बाद मामला हल हो गया था, मुसलमानों के और मुशरिकीन की गुफ्तगू एक नतीजे तक पहुंची थी। तो देखिए इस्लाम में नेक फाल लेना जायज है, नेक शगुन लेना जायज है, बदशगुनी और बदफाली लेना नाजायज है। ये तीसरी सिफत है बिना हिसाब और अजाब के जन्नत में जाने वाले उम्मतियों की। चौथी सिफत आपने बयान फरमाई वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, ये उम्मती इनकी बुनियादी सिफत यह है वो अल्लाह ही पर तवक्कुल करते हैं, अल्लाह ही पर उनका भरोसा होता है। और हकीकत में यही सबसे बुनियादी सिफत है तवक्कुल, हर मामले में अल्लाह पर भरोसा, अपने हर मामले को अल्लाह के हवाले करना। और हकीकत में ये तवक्कुल कब पैदा होता है, गैर मामूली ईमान हो, गैर मामूली यकीन हो, उसी के अंदर तवक्कुल आ सकता है। गैर मामूली ईमान और यकीन के बाद ही तवक्कुल की सिफत इंसान के अंदर आ सकती है। और हकीकत में इसी तवक्कुल की बिना पहली तीन सिफतें भी पैदा होती हैं, ला यस्तरकून, ला यक्तबून और ला यततय्यरून। दूसरों से दम नहीं करवाते हैं, दागने का इलाज नहीं करते हैं, बदशगुनी नहीं लिया करते हैं। ये सिफतें उन्हीं लोगों के अंदर पैदा हो सकती हैं जिनके अंदर तवक्कुल पाया जाता है। तो तवक्कुल यूं कहिए इन चार सिफतों में सबसे बुनियादी सिफत है, वो अल्लाह पर हर मामले में तवक्कुल करने वाले हैं। और हकीकत में तवक्कुल एक ऐसी सिफत है जिसके अंदर भी ये सिफत पैदा हो जाए वो सारी दुनिया से बेनियाज हो जाता है, सारी दुनिया से बेनियाज हो जाता है। वह हर मामले में अल्लाह ही का मोहताज होता है, अपनी हर जरूरत को अल्लाह ही के आगे पेश करता है और उसे नतीजा भी मिलता है उसका। तिर्मिजी की हदीस जिसे हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रिवायत किया है, उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, लो अन्नकुम ततवक्कलून अला अल्लाह हक तवक्कुले लरज़क़कुम कमा यरज़क़ु अत्तैर तगदू खिमासन व तरूहु बितना। आप फरमाते हैं अल्लाह पर जैसे तवक्कुल करना है अगर वैसे कमा हक़ तुम तवक्कुल करोगे, अल्लाह ताला तुम्हें वैसे ही रोजी देगा, रिज्क देगा, जैसे वो परिंदों को रोजी देता है, परिंदों को रिज्क देता है। वो सुबह सवेरे परिंदे अपने घोंसलों से खाली पेट निकलते हैं और शाम होते हुए परिंदे भर पेट लौटते हैं। परिंदे जब सुबह अपने घोंसले से निकलते हैं उन्हें खुद खबर नहीं होती है कि उनका रिज्क कहाँ रखा हुआ है, लेकिन वो मेहनत करते हैं, तलाश करते हैं तो उन्हें रिस्क मिलता है। और शाम होते हुए हर परिंदा भर पेट लौटता है और जो माएं होती हैं वो अपने बच्चों के लिए साथ साथ गिजा भी लाती हैं परिंदों में। तो देखो इससे एक अहम बात ये मालूम होती है इस मिसाल से कि तवक्कुल के साथ मेहनत भी होनी चाहिए, कोशिश भी होनी चाहिए। तवक्कुल के माने ये हरगिज नहीं कि आप घर में बैठे रहें और ये उम्मीद रखें कि अभी आसमान जो है छत पड़ेगी और आसमान से खजाने गिरेंगे, नहीं, मेहनत हो, कोशिश हो। परिंदे जैसी मखलूक को भी अपनी रोजी हासिल करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। इंसान जिसे अल्लाह ने अकल दी है, शूर दिया है, इंसान को बदर जौला मेहनत करनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए। मेहनत और कोशिश के साथ तवक्कुल हो, मेहनत और कोशिश के साथ अल्लाह पर भरोसा हो, ऐसा तवक्कुल रंग लाएगा और ऐसा तवक्कुल नतीजा खेज होगा। और हकीकत में तवक्कुल के माने ये नहीं कि आप असबाब को छोड़ दें और तवक्कुल करें, नहीं, असबाब को अपनाएं फिर तवक्कुल करें। एक साहबी ने पूछा था अल्लाह अपना ऊंट, कहे अल्लाह के नबी मैं ऊंट को बांधूं और फिर अल्लाह पर भरोसा करूं या ऊंट को बांधे बगैर अल्लाह पे भरोसा करूं मैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया था ए अक्लहा व तवक्कल अलल्लाह। आपने उनसे कहा पहले अपने ऊंट को अच्छी तरह से बांध दो और बांधने के बाद अल्लाह पर भरोसा करो। तो देखिए असबाब को अपनाएं, असबाब को अपनाने के बाद पूरा का पूरा एतमाद, पूरा का पूरा भरोसा जो है अल्लाह ताला पर होना चाहिए, इसी का नाम तवक्कुल है। ये चार सिफतें हैं, हम अपनी जिंदगियों का जायजा लें, हम अपनी जिंदगियों का जायजा लेकर दें, देखें कि हमारे अंदर ये चार सिफतें पाई जाती हैं या नहीं। खुशनसीब हैं वो लोग, खुशनसीब हैं वो उम्मती जिनकी जिंदगियों में ये चार सिफतें पाई जाती हैं।
हमारे अंदर ये चार सिफतें नहीं पाई जाती हैं, हमें कोशिश करनी चाहिए, कोशिश के साथ रब्बुल आलमीन से दुआ भी करनी चाहिए कि रब्बुल आलमीन हमें ये तौफीक दे इन चार सिफतों को अपने अंदर पैदा करने की और इन चार सिफतों को अपनाने की तौफीक अल्लाह ताला से मांगनी चाहिए। रब्बुल आलमीन की तौफीक के बगैर नेकी की सिमत, जन्नत की सिमत हम एक कदम भी उठा नहीं सकते, एक कदम भी बढ़ा नहीं सकते हैं। तो लिहाजा अल्लाह से तौफीक मांगे हम कि परवरदिगारा हमें भी उन खुश नसीब उम्मतियों में शुमार फरमा जो कल कियामत के रोज बिना हिसाब और अजाब के जन्नत में जाने वाले हैं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हदीस बयान फरमाई और ये चार सिफतें बताई तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का एक बड़ा मजमा आपके सामने था। एक सहाबी अचानक उठ खड़े हुए उस मजमे में से, उनका नाम था उक्काश बिन महसन अल असदी रज़ियल्लाहु अन्हु। उक्काश बिन महसन अल असदी रज़ियल्लाहु अन्हु उठ खड़े हुए और उठ खड़े होकर उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की और कहने लगे या रसूल अल्लाह उदउ अल्लाह अन यजअलनी मिनहुम। कहने लगे अल्लाह के नबी जरा अल्लाह से दुआ करें कि मेरा शुमार भी इन 70,000 खुश नसीबों में से हो जाए जो बिना हिसाब और अजाब के जन्नत में जाने वाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंत मिनहुम। आपने फरमाया कि उक्काशा तुम्हारा शुमार इन्हीं में से है। अल्लाहु अकबर। गौर फरमाए हजरत सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की अजमत और उनकी शान कैसी थी। दुनिया ही में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबानी न सिर्फ जन्नत की खुशखबरी मिल रही है बल्कि बिना हिसाब और अजाब के जन्नत में जाने की खुशखबरी मिल रही है। गोया एक सहाबी का नाम तो हमें मालूम है उक्काश बिन महसन अल असदी, ये वो सहाबी हैं जो बिना हिसाब और अजाब के जन्नत में जाने वाले हैं। उसके फौरन बाद एक दूसरे सहाबी उठ खड़े हुए और उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह उदउ अल्लाह अन यजअलनी मिनहुम। अल्लाह के नबी जरा अल्लाह से दुआ करें कि मेरा शुमार भी इन 70,000 खुश नसीबों में से हो जाए। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि अब पूरा सिलसिला चल पड़ेगा, दूसरे के बाद तीसरे खड़े होंगे, तीसरे के बाद चौथे खड़े होंगे। आपने दरवाजा बंद करना चाहा, आपने उनसे फरमाया सबक़ा का बिहा उक्काश। यहां आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवाब पे गौर फरमाएं। आपने उनसे ये नहीं कहा साहबी से बैठ जाओ मैं दुआ नहीं करूंगा या तुम इस दर्जे के मुस्तहिक नहीं हो, ऐसे नहीं कहा। हमारे नबी की बहुत बड़ी खसूसियत थी, आपकी जबान बड़ी प्यारी थी, आपके अल्फाज, आपकी ताबीरात, आपके जुमले, आप कभी ऐसी बात नहीं कहते थे जिससे सामने वाले का दिल टूट जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों की खातिरदारी का बड़ा लिहाज रखते थे, खातिरदारी का बड़ा ख्याल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे। तो इसलिए आपने ऐसी कोई बात नहीं बयान फरमाई, आपने सहाबी से फरमाया सबका कभी हा उक्काशा। भाई क्या करें, उक्काशा तुमसे पहल कर गए, उक्काशा तुमसे सबकत कर गए। देखो मकसद भी पूरा हो गया और सवाल का दरवाजा भी बंद हो गया। आपने एक ऐसा जवाब दिया कि जिससे सहाबी का दिल भी टूटा नहीं, मकसद भी पूरा हो गया। और उस जवाब से ये माने पैदा हो गए कि अगर उक्काशा की जगह तुम खड़े हो गए होते, उक्काशा पर तुम अगर सबकत कर गए होते तो शायद ये मुकाम और ये दर्जा तुमको मिल गया होता। तो ये अजीम हदीस बहुत ही अजीम हदीस है जो हमें तजदीद ईमान का सबक देती है। कुरान भी कहता है या अय्युहल्लज़ीन आमनु आमिनू, ए ईमान वालों ईमान ले आओ। और फरमाए ईमान वालों से खिताब करके ईमान लाने की कुरान तालीम देता है। मतलब क्या है, अपने ईमान का मुहासबा करो, अपने ईमान की तजदीद करो। और ईमान उस चीज का नाम है जिसके काफी दर्जात और मरातिब हैं, ईमान के आला से आला मुकाम पर फाइज होने की कोशिश करो। तो लिहाजा हम सबको, आप सबको ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारा शुमार भी इन 70,000 खुश नसीबों में से हो जाए। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन परवरदिगारा हमें और सबको अल्लाह तबारक व तआला इन 70,000 खुश नसीबों में शामिल होने की तौफीक अता फरमाए महज अपने करम से जो कल कियामत के रोज बिना हिसाब और अजाब के जन्नत में जाने वाले हैं। आमीन व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم